बच्चों आज मैं लेके आई हूँ कार्स बहुत ज्यादा। पहली कार मैं लेके आई हूँ आर्मी की, मेरी फेवरेट आर्मी कार, पुलिस कार, पुलिस की गाड़ी, क्रेन, मैं क्रेन लेके आई हूँ कच्चा उठाने के लिए। ये देखो बच्चों, क्रेन। मैं और भी लेके आई हूँ कार, बड़ी वाली कार। मैं पिंक कलर की भी लेके आई हूँ, ब्लू कलर की भी कार लाई हूँ, ब्लू कलर, ग्रीन कलर की भी लाई हूँ मैं, येलो कलर। और मैं टैंकर भी लेके आई हूँ, आर्मी का टैंकर। और मैं छोटी वाली कार भी लेके आई हूँ, और सबसे छोटी भी मेरी फेवरेट थी वहां पे, माई टॉयज। मुझे बहुत पसंद है, बहुत पसंद है। मम्मा ने मुझे, बाबा ने मुझे लेके दिए हैं। थैंक यू बाबा जानी, थैंक यू। अल्लाह हाफिज बाबा।